हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी चलाते हैं रोड पे खड़खड़ की आवाज आती है, अंदर बैठ के बड़ा इरिटेट करती है। बाहर निकलिए, व्हील पे इस तरह से हिट कीजिए, आपको आवाज आ जाएगी यहाँ बजने की, खड़खड़। अंदर से आवाज आ रही है, वो आवाज किस चीज की है? अंदर है ब्रेक कैलिपर, और ब्रेक कैलिपर की पिन कट जाने की वजह से वो आवाज आती है। अब आप सोचोगे कट क्यों जा रही है? कटने का रीजन सिंपल है, गलत ग्रीस का अप्लाई करना। NLGI 3 ग्रेड का बेरिंग ग्रीस है। नॉर्मली लोग इसी ग्रीस को कैलिपर के अंदर लगा देते हैं, लेकिन इस कैलिपर में लगाने के लिए अलग से ग्रीस आता है, हाई टेम्परेचर सिलिकॉन ग्रीस। ये सिलिकॉन ग्रीस तब भी इस कैलिपर के अंदर बना रहता है जब कैलिपर बहुत ज्यादा गर्म होता है, और इसके उल्टा जब कैलिपर ज्यादा गर्म होता है ये वाला ग्रीस इसमें से आउट हो जाता है, मेटल टू मेटल कांटेक्ट होता है, पिन खराब हो जाती है, अंदर वही खड़खड़ाहट की आवाज आती है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आपके पैसे बचाएगी, आपको इरिटेशन से भी बचाएगी। अगर अच्छी लगी हो तो यहाँ पे लाइक जरूर कर दीजिएगा।